ये लाल वाला सेब पापा को दे दो, बैंगनी वाला सेब मम्मी को दे दो, ये नीला वाला सेब भाई को दे दो, ये हरा वाला सेब कीड़ा लगा है, मुझे हरा सेब पसंद है। लेकिन उससे पहले तुम ये बताओ, तुम्हें पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? अगर आप अपने मम्मी से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप नहीं करोगे तो मैं समझूंगी आप अपने मम्मी से प्यार ही नहीं करते।